अरे वो क्या कर रही हो? अरे कुछ नहीं कर रहा हूँ। तो अरे शौचालय टूट फूट गया, कहाँ पे जाए? अरे मैं इधर बैठ के मछली फंसा रहा हूँ। अरे मुझे सब पता है क्या कर रही हो। अरे सच में मैं मछली फंसा रहा हूँ, तुम्हारे सामने तो हूँ। अरे वो सब बात छोड़ो, जाओ तुम मछली फंसा रहा हूँ, मछली के लिए जाके चारे लेके आओ ना। अरे चलो हो गई, मैं पटाखा लगा देता हूँ। अरे चारा इधर मिलेंगे, इधर से खोल लेता हूँ। अरे लो अभी केचुल जिंदा है, देखो तुम पहले। अरे बहुत अच्छा तुम ले आई। अरे वो इतने साले मछली।